हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। सुबह के बज चुके हैं 8 और आज हम चूल्हे पे बना रहे हैं आलू के पराठे, यानी देसी गांव में देसी घी के पराठे। चूल्हे के पराठे में खाने में कुछ मज़ा ही अलग है। और हमने रख दी थी फिर पतीली में चाय बनने के लिए, क्योंकि चूल्हे की चाय पतीली में जब बनाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आज हमने सोचा कि अब पराठे ही क्यों ना हम चूल्हे पे बना रहे, तो चाय भी चूल्हे पे ही बनाई जाए। गुड़ की चाय बना रहे हैं हम। सर्दियों में गुड़ की चाय बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है फ्रेंड। अगर आप नहीं बनाते हो गुड़ की चाय तो आप भी बनाया करो। और फिर हमने आलू भी उबाल दिए थे और मम्मी जी आलू छीलने के लिए लग गई थी। ये कह रही थी कि तू सारा दिन कितना काम करती है, चल आज तेरा नाश्ता मैं ही बना देती हूँ। तो मम्मी जी के हाथ के जो पराठे हैं ना, वो इतनी टेस्टी लगते हैं कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। आप लोगों को पता होगी जब मम्मी लोग खाना बनाती हैं तो कितना टेस्टी बनाती हैं वो। तो नाश्ता भी फिर वो ही बना रही थी। मैंने सोचा क्यों ना मम्मी जी के बहुत टेस्टी वाले पराठों की रेसिपी भी बना दी जाए और आप लोगों को भी दिखाया जाए कि मम्मी जी जो बनाती हैं किस तरीके से पराठे बनाती हैं। आप भी देखना। और ये देखिए फ्रेंड, अब मम्मी जी आलूओं को ऐसे फोड़ रही हैं। पहले गरम गरम आलूओं को ऐसे ही फोड़ लेना चाहिए, फिर बहुत अच्छे से, क्योंकि पता तो है मम्मी लोगों का कुछ तरीका ही अलग होता है बनाने का, तो मैं भी उनसे ही सीखती हूँ बनाने। इतनी बढ़िया भी नहीं आती, फिर भी जैसे मम्मी जी बनाती हैं पराठे। हाँ, ये देखिए मम्मी जी हमारी बहुत स्पीड से काम भी करती हैं। और माँ के हाथों में तो जादू ही अलग होता है। ये लोग, ये सब तो खैर आप जानते ही होंगे। बहुत फास्ट फास्ट काम करती है हमारी मम्मी जी। इतना फास्ट तो मेरे से होता भी नहीं है। मुझे डांटती भी है बहुत कि तू बहुत धीरे धीरे काम करती है। मैंने कहा खैर कोई नहीं मम्मी जी, आने वाले समय में क्या पता मैं भी आपके जैसे ही बनाने सीख जाऊं। तो हमारी मम्मी जी बहुत फास्ट काम करती हैं। और चूल्हे पे भी मैंने चाय रखी हुई थी, मैं चाय बना रही थी और मम्मी जी आलू के पराठे की तैयारी कर रही थी। चाय की तो रेसिपी मैंने आपको दिखाई नहीं, गुड़ की चाय ज़्यादातर सब लोग जानते ही होंगे। फिर मम्मी जी ने आलू को अच्छे से कर लिया था बढ़िया। और धीरे धीरे किया। फिर मम्मी जी प्याज काटने लगी। एक मम्मी जी के प्याज काटने का तरीका भी कुछ यूनिक ही है। ये देखिए मम्मी जी कितनी अच्छे से प्याज काटती हैं। बहुत जल्दी जल्दी काट रही हैं, पर क्योंकि नाश्ते में हम थोड़े से लेट हो गए थे और बट्टू के डैडी को भी ऑफिस जाना था, तो इसलिए हम जल्दी जल्दी प्याज काट रही थी मम्मी जी। मैं तो बोल रही थी मम्मी जी थोड़ा सा धीरे धीरे करो, थोड़ी पतली कटेगी प्याज। ये कह रही थी कोई नहीं, इतनी जल्दी इतनी धीरे धीरे भी क्या करूँ, लेट हो जाएगा मेरा बच्चा, ऐसे कह रही थी वो। फिर मम्मी जी ने फिर मैं हरा धनिया लेके आई जल्दी से। फिर मम्मी जी हरा धनिया कट करने लग गई। और ये देखिए फ्रेंड, ये हरा धनिया भी मम्मी जी ने कट कर लिया था, साथ ही हरा धनिया भी डाल ही दिया था पिट्ठी में। फिर उसमें प्याज भी डाल दी थी मम्मी जी ने। बहुत अच्छे से, कुछ भी नहीं छोड़ती, बहुत अच्छे से बर्तन साफ़ कर देती हैं जो डालती हैं। उससे मम्मी जी ने इसमें नमक डाल दिया था, यानी आपको भी जब बनाना हो तो ये वहाँ। फिर मैंने लगा दिया था आटा। मम्मी जी ने पिट्ठी तैयार कर दी थी अच्छे से, मैंने लगाया था ये आटा, मैंने ही लगाया था। फिर हमारी मम्मी जी लग गई थी पराठे बनाने। और ये देखिए बेलन भी किस तरीके से चला रही हैं मम्मी जी। बहुत फास्ट फास्ट काम करती हैं, मेरे से तो ऐसे घूमता भी नहीं है गोल गोल। और ये देखिए डाल दिया तवे पे पराठा। चूल्हे में जल रही थी आग खूब बढ़िया से। बहुत अच्छे लगते हैं पराठे। ये देखिए मैंने चाय बना ली थी, साइड में चाय भी रखी है हमारी। और ये लगा दिया है मम्मी जी ने घी। अरे वाह, ये देखो मेरे तो मुंह में पानी आने लग गया। इसे आप सोच रहे हो ये पता नहीं क्या पराठे की रेसिपी बना रही हैं, और ये पराठा कुछ अलग ही है। पता तो है आपको, चूल्हे के पराठे के खाने का स्वाद ही कुछ अलग होता है। शायद शहर के लोगों ने खाई नहीं होगा। प्लीज़ एक बार ट्राई करना ज़रूर, अपने छत पे चूल्हा बना लेना। और ये देखिए बट्टू के पापा ने सबसे पहले पराठा लिया और वो लग गए खाने। और उन्होंने फिर चाय भी पी, गुड़ की चाय भी उनको बहुत पसंद है। ये देख लक्ष्य, देखो लक्ष्य क्या खा रहे हो आप? हाँ, कैसा है? खा के देखना जरा कैसा लग रहा है। आपको क्या पसंद है? और साथ में क्या लिया है? आपने क्या छपा रखा है पराठे के नीचे? ये तो देखूं मैं। ओ माय गॉड, घी भी है और आपने चाय भी ली है और घी भी लिया है साथ में। दोनों चीज क्यों? घी क्यों लिया है?
हाँ।